परिंदों का कारोबार स्टार्ट करते हुए बहुत सारे ऐसे दोस्त होते हैं जो कि एक गलती करते हैं। स्पेशली वो दोस्त जो कि नए शायकीन होते हैं, वो एक ऐसी मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से उन्हें बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उस मिस्टेक के बारे में और कैसे उससे बचा जा सकता है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि मैं मुख्तलिफ वीडियोस में आपको बता चुका हूं कि बर्ड्स का कारोबार शुरू करना चाहिए। इससे बहुत ज्यादा मुनाफा होता है। ये एक अच्छा बिजनेस है और इसमें आपकी इन्वेस्टमेंट तकरीबन 2-3 महीनों के अंदर अंदर ही रिटर्न हो जाती है। मगर आज की वीडियो में हम एक ऐसी गलती के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ज्यादा नए शायकीन कर लेते हैं और उनको बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। बाज़ों आपने देखा होगा कि कुछ लोग अगर किसी को देख लें जिनके पास बर्ड्स हों, या अगर वो किसी फार्म वगैरह का विजिट करते हैं जहां पे बहुत सारे बर्ड्स हों और उनके इनकम के बारे में जब इन्हें मालूम पड़ता है कि ये इस फार्म से कितना इनकम कमा रहे हैं या फिर ये इस छोटे से बर्ड सेटअप से कितना इनकम कमा रहे हैं, तो इनके दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि हम भी अपने बर्ड से इसी तरीके से मुनाफा कमाएं और हम भी अच्छे अच्छे बर्ड्स रखें। या फिर बाज़ों ऐसा होता है कि जब आप बर्ड्स रखने की ख्वाहिश जाहिर करते हैं तो कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो कि आपको अपने बर्ड्स के बारे में तारीफें करना शुरू कर देंगे। आपको कहेंगे कि आप अच्छे से अच्छा बर्ड्स खरीदें जिसकी कीमत ज्यादा हो, और जब वो बर्ड्स आप सेल करने के लिए जाएंगे तो वो तब भी आपको ज्यादा मुनाफा देंगे। या फिर अगर एक अच्छा बर्ड्स आपको एक क्लच में 4 बच्चे देता है तो वो आपको ज्यादा से ज्यादा मुनाफा देगा बनिस्बत एक सस्ते बर्ड्स के। मिसाल के तौर पे अगर आपने एक बजिस का पेयर रखा हुआ है जिसकी कीमत 500 से 600 रुपए है, और अगर वो आपके पास ब्रीड करता है तो आप उसके बच्चों को 500 से 600 रुपए में ही सेल करते हैं। मगर जब आपके पास बजिस के बच्चे सेल्फ होने लगते हैं तो तब तक आपसे 500 से 600 रुपए की सीड खा लेते हैं। इसीलिए वो दोस्त आपको ये कहेंगे कि आप अच्छे से अच्छा बर्ड्स खरीदें ताकि उनके बच्चे भी अच्छी कीमत में सेल हों। और बाज दोस्त ऐसे होते हैं जो कि उनकी बातों में आके अपने बर्ड्स का एक अच्छा सा सेटअप बना लेते हैं, इवन दो कि उनको बर्ड्स के बारे में कुछ भी पता नहीं होता। ना तो उन्हें पता होता है कि इन बर्ड्स की केयर कैसे करनी है, इनसे कैसे ब्रीड लेनी है, किस तरीके से अगर ये बीमार हो जाए तो इनकी ट्रीटमेंट करनी है, और वो लाखों का सेटअप बना लेते हैं। मगर इसके बाद प्रॉब्लम ये पैदा होती है कि जब कभी भी उस बर्ड्स में कोई बीमारी आती है तो उन्हें पता नहीं होता कि अब क्या करना है, और अगर उनका एक बर्ड्स मर जाए तो उनको अच्छा खासा नुकसान हो जाता है। इसलिए मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करता कि जो लोग नए हैं इस शौक में उन्हें चाहिए कि वो सबसे पहले छोटे बर्ड्स से शुरू करें। जिस तरह एक बच्चा स्कूल जाता है वो सबसे पहले प्राइमरी क्लास में पढ़ता है, फिर उसके बाद मिडिल और फिर उसके बाद हाई एजुकेशन हासिल करता है। इसी तरीके से अगर आप बर्ड्स का शौक रखते हैं तो आपको चाहिए कि आप सबसे पहले प्राइमरी से शुरू करें, यानी कि आप सबसे पहले सस्ते बर्ड से शुरू करें। जब आप इतने एक्सपर्ट हो जाएं कि आप उनसे ब्रीड ले सकें, उनकी अच्छे तरीके से केयर कर सकें, आपको पता हो कि कितना टेम्परेचर होना चाहिए, किस बीमारी में कौन से मेडिसिन देने चाहिए, तो तब आपको चाहिए कि आप मिडिल क्लास में जाएं, यानी कि उससे थोड़े से महंगे बर्ड्स खरीदें। और जब आप उनसे भी ब्रीड ले सकें तो फिर आपको चाहिए कि आप अच्छे से अच्छा बर्ड्स खरीद के उससे अच्छे से अच्छा मुनाफा भी कमाएं। जिस तरह एक बच्चे को मजबूत करने के लिए उसे तालीम दी जाती है, इसी तरीके से आपको भी चाहिए कि आप एक्सपीरियंस हासिल करें। एक्सपीरियंस बहुत ही जरूरी है। अगर आपका बर्ड्स रखने का बहुत शौक हो तब भी आप बर्ड्स नहीं रख सकते जब तक आपका कोई तजुर्बा ना हो या आपने कहीं से कुछ सीखा ना हो, क्योंकि शौक और एक्सपीरियंस दो अलग अलग चीजें हैं। आप बर्ड्स का शौक करके एक्सपीरियंस हासिल कर सकते हैं, क्योंकि जिस चीज के साथ आपको ज्यादा लगाव होगी उस चीज के बारे में आप जानना भी बहुत ज्यादा चाहेंगे। इसलिए इस वीडियो में मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि आप कभी भी ज्यादा इन्वेस्टमेंट स्टार्टिंग से ना किया करें। आप सीखें, उसके बाद अच्छे से अच्छे बर्ड्स रखें ताकि आपको कोई नुकसान ना हो, क्योंकि बर्ड्स के बिजनेस में जितना फायदा होता है उससे ज्यादा नुकसान भी हो सकता है। इसलिए जो भी आप कदम लें एहतियात से लें। ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप और ट्विटर पे शेयर करें, और नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उन्हें आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बाकी दुआ में याद रखें, अपना और अपने बर्ड्स का अच्छे से ख्याल रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।